हमारे यहाँ किसी के छींकने के बाद कुछ देर तक बाहर नहीं जाने के वहम के बारे में आपने जरूर सुना होगा। तो आज हम आपको बताएंगे ये वहम कैसे शुरू हुआ और इस वहम की रियलिटी बताकर इसका पर्दाफाश करेंगे। आप देख रहे हैं इज इट रियल फाइंड आउट। तो चलिए शुरू करते हैं। अब बजेगी उनकी पुंगी, चोर उचक्का या हो ढोंगी। इस वहम को समझने के लिए हमें ये समझना होगा कि छींकने में होता क्या है। असल में जब कभी भी हम छींकते हैं उस समय हमारा दिल धड़कना छोड़ देता है और ये होता है सिर्फ 1 सेकंड के लिए। और इसीलिए बोला जाता है विश यू, जय माता दी, वाहे गुरु, ताकि भगवान हमें ठीक रखें और हमारा दिल कभी हमेशा के लिए ना रुके और हमेशा धड़कता रहे। भगवान का शुक्र है मेरे पास तो दिल ही नहीं है। और पुराने टाइम में एडवांस्ड मेडिसिन भी नहीं होती थी और लोग वैद्यों के पास जाया करते थे और तब प्लेग, टीबी, न्यूमोनिया जैसी बीमारियों को जानलेवा समझा जाता था और इनके मेन सिम्टम्स थे छींकना या फिर खांसना। तो जब लोग छींकने के बाद घर से जाने लगते थे तो इसी डर से उन्हें थोड़ी देर रोक लिया जाता था और अगर इन बीमारियों के सिम्टम्स नहीं दिखते थे तो फिर वो चले जाया करते थे। बाद में ये वहम बन करके हमारे सामने आया और इसे आज भी हमारे बीच देखा जा सकता है। अगर आपके मन में भी कुछ ऐसे ही सवाल हैं तो हमें इस बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि हम अपने देश से ऐसे अंधविश्वास मिटाकर और भी अच्छा देश बना पाएं। तो ये रही कुछ और ऐसी ही वीडियोस। इनको देखने के लिए सिर्फ इन पे क्लिक कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और कुछ कहने के लिए नीचे आप कमेंट भी कर सकते हैं।